आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर टैप करके ऑल पे क्लिक करें, जिससे कि मैं जब भी वीडियोस डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो कैसे हो भाई लोग, मैं वापस आ गया हूँ एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों ये वीडियो हमारा एक अनबॉक्सिंग वीडियो होने वाला है और मैं अनबॉक्स करूँगा Realme 6i को। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैं ये फ़ोन परचेज़ करके लाया हूँ। तो चलिए हम इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों इस बॉक्स को ओपन करके देखते हैं और देखते हैं हमें इसमें कौन कौन सी चीज़ें अवेलेबल कराई गई हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे पास यहाँ पर फ़ोन है, तो चलिए फ़ोन को निकालते हैं बाहर। दोस्तों ये हमें कुछ यूज़र मैनुअल दी हुई हैं जो कि बुकलेट के फॉर्म में है, अगर आपको ये पढ़ने हो तो पढ़ सकते हैं। ये हमारा फ़ोन, तो चलिए दोस्तों इसको निकालते हैं। इसका आप अभी तक इंतज़ार कर रहे थे तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों आप डिज़ाइन देख रहे हैं तो इसका काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है और इसका जो लुक है वो काफ़ी सिंपल है। और ये हमारे यहाँ पर फिंगरप्रिंट मिला हुआ है जहाँ पर लॉक बटन होती है। और दोस्तों अगर मैं कैमरे की बात करूं तो यहाँ पर बैक कैमरा जो है हमें 48 मेगापिक्सल का है और उसके साथ हमें एक 8 मेगापिक्सल का और 2 मेगापिक्सल के कैमरे मिले हुए हैं। तो चलिए दोस्तों फ़ोन को स्विच ऑन करके देखते हैं। ये देखिए दोस्तों ये कुछ इस तरह से ओपन होता है, जो कि काफ़ी सिंपल लुक है, ज़्यादा इसको कॉम्प्लिकेट नहीं किया हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। Realme। और दोस्तों अगर मैं इसकी बैटरी बैकअप की बात करूं तो दोस्तों इसमें 5000 mAh की बैटरी है, जो कि काफ़ी दमदार है और जिससे कि आप काफ़ी देर तक इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए काफ़ी सिंपल सा लुक दिया हुआ है इसमें, बहुत ही अच्छा प्यारा सा लग रहा है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको इसको कैमरा चेक करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो ग्राफिक्स हैं, इसके जो पिक्सल्स हैं वो काफ़ी अच्छे हैं और इसकी एक ये खूबी ये है कि अगर आप लो लाइट में फ़ोटो लेंगे तो काफ़ी अच्छी फ़ोटो आएगी, जो इसका एक एडवांटेज है। और भी अगर आप इसके और भी चीज़ें जानना चाहते हैं और फीचर्स जानना चाहते हैं तो दोस्तों मैं आपको स्क्रीन पर दिखा दूंगा और वीडियो में भी बताता रहूँगा, तो वीडियो को पूरा देखें। तो दोस्तों अगर आप कोई फ़ोन लेने की सोच रहे हैं तो दोस्तों आप ये Realme 6i ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा सा लुक है, बहुत क्लासी लुक है, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों मेरी एडवाइस यही है कि आप Realme 6i लें। और मैं आपको यहाँ पर कवर दिखा रहा हूँ बॉक्स का, आप एक बार फिर से अच्छे से नाम देख सकते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हमें मिली हुई हैं। तो दोस्तों देखिए इसके साथ हमें एक ट्रांसपेरेंट कवर मिला हुआ है। तो चलिए इसको फ़ोन पे लगा देते हैं। थोड़ा सा टाइट है यहाँ पर हो जाएगा, हो गया। तो देखिए दोस्तों ये हमें ट्रांसपेरेंट कवर जो है इसको काफ़ी ज़्यादा सिक्योर करता है, जिससे कि आप अगर ये गिरेगा तो आपके एजेस हैं वो टूटेंगे नहीं, और ये लुक भी काफ़ी अच्छा दे रहा है। और दोस्तों हमें यहाँ पर एक फास्ट चार्जर दिया हुआ है, जिससे कि हमारा जो फ़ोन है वो काफ़ी जल्दी चार्ज होगा, फास्ट चार्जिंग देगा। और ये इसकी USB केबल है। तो दोस्तों और तो कुछ है नहीं इसमें। और जैसा कि आप दोस्तों जानते हैं कि अब हेडफोन्स इसके साथ नहीं मिलते हैं, पहले मिला करते थे, पर अब दोस्तों हेडफोन्स तो अब नहीं मिलते हैं, अब हमें अलग से ही ख़रीदने पड़ते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। तो दोस्तों अगर आपको ये फ़ोन अच्छा लगा तो आप नीचे कमेंट करके बताएं। और दोस्तों अगर आपको कोई फ़ोन लेना है तो मेरी एडवाइस यही है कि आप Realme 6i। तो दोस्तों ये पकड़ने में भी काफ़ी कंफर्टेबल है। और अगर हम इसकी वेट की बात करते हैं तो इसका ज़्यादा वेट नहीं है, हाँ थोड़ा सा वेट ज़रूर है पर सही है, लाइट वेट है। तो दोस्तों ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है अगर आपको कोई फ़ोन परचेज़ करना है तो।